नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना अश्विनी भारद्वाज। तो एक एजेंसी में मैंने गाड़ी दिलवाई थी। तो एजेंसी ने ये दावा किया था कि आपकी गाड़ी से ये दाग नहीं जाएंगे। दाग दिखा रहे हो, ये दाग नहीं जाएंगे। उनके पास है 1 करोड़ रुपए का सेटअप। मेरे पास क्या है, ये पंप और एक शैम्पू। चैलेंज एक्सेप्टेड है। अब मैं एजेंसी के हाई टेक जो उपकरण है उन पे आज मैं कोशिश करूँगा कि उनको दिखाऊं कि गाड़ी कैसे धोई जाती है, क्योंकि वो सारे जने उंगली रख रख के कह रहे थे ये तो साफ़ हो ही नहीं सकती, ये तो ऐसा, ये तो वैसा। तो करते हैं स्टार्ट। पॉज कर दे। ज़्यादातर बात तो आ रहा है। अब हम करेंगे शैम्पू। तो शैम्पू लाया हूँ मैं ये, ठीक है जी, जोटैल। ये बाहुबली बुलेन। अब हम चलाएंगे इस पे होम। हमारी फोन चल। अब इसको वॉश करने के लिए भी मेरे पास कुछ खास कपड़ा नहीं है। ये
पानी मारते हुए कंप्लीट और देख सकते हैं इसको सूखने का। और देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। वाशिंग हमारी हो गई खत्म। जरा इसको क्लोज करो, दिखाओ ये दाग रहे कहीं पे जी। ये देखो शेडो। और शीशे पे आओ, ये है शीशा। कोई दाग रहा हो कोई, चल। उसके बाद एजेंसी ने मारा था इस पे कोई केमिकल और ये हो गया था ऐसा। सारी प्लास्टिक की ऐसी तैसी फिर गई थी। और यही चीज़ मैं आपको बताऊंगा क्लियर करके। सिर्फ क्या है कि बड़े बड़ी वादी करने से अच्छा है आपकी जब कोई कंप्लेंट करे तो उसको झूठे सच्चे प्रलोभन देने से अच्छा है कि आप अपने काम पे से ही फोकस करें। अब मैं आपको पूरी गाड़ी शाइन करके बताऊंगा। तो ये है लास्ट फिनिश। मुझे बता दो एजेंसी वाले कि जो हुई साहब, मैं आपको आपकी धुली हुई एजेंसी की फ़ोटो दिखाऊंगा जो मैंने आपके धुलने के बाद खींच के रखी है। ये है कार वॉश मैंने की। आपके पास 5-6 आदमी और मैं अकेला, और इस दीवार को तो आप जानते ही हैं। ये मेरी शैडो है। लोगों को यही कहना चाहता हूँ कि कंप्लेंट जो खड़ी हो जाती है तो उसको सुधारने के लिए आप उल्टे सीधे वादे करते हैं, जबकि वादे भी वो आपके झूठे होते हैं। कोई वाहेगुरु जी की कस्में खा खा कर, तो इतनी बड़ी बड़ी कस्में ना खाएं, गुरुओं का लिहाज रखें। बाद में लोगों को प्रलोभन देने से अच्छा है कि उसी वक्त अपना काम सही से हो। जय श्री राम।